अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं बनाने लगी हूँ कहवा। इसमें हमने 1 कप पानी लिया है और 2 अदद दालचीनी के छोटे टुकड़े शामिल कर देंगे। इसके बाद हम इसमें थोड़ी सी लौंग शामिल करेंगे। 1 अदद बड़ी इलायची खोलकर शामिल करेंगे। 2 अदद छोटी इलायची शामिल करेंगे। थोड़ी सी चाय पत्ती शामिल करेंगे, जो भी आप इस्तेमाल करते हैं घर में। थोड़ी सी अदरक शामिल करेंगे और हस्बे ज़रूरत इसमें चीनी ऐड कर देंगे। अब इसको थोड़ी देर अच्छी तरह पकने के लिए छोड़ देंगे। मग लेंगे और उसमें नींबू का रस शामिल कर देंगे। अब पानी सूख कर आधा कप रह गया है। लीजिए, हमारा कहवा तैयार है। इसे हम कप में निकाल लेंगे और ये हमारे खांसी, नज़ला, ज़ुकाम वो दूर करता है, उसके लिए बहुत मुफीद है। और इसमें जो हमने लीमू ऐड किया है वो हमारी इजाफ़ी चर्बी को, मोटापे को कम करता है। लीमू को हम अच्छी तरह हिला लेंगे, मिक्स कर लेंगे चम्मच से। लीजिए, हमारा कहवा तैयार है। इस तरह की और बहुत सी वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो को। थैंक यू।